بسم الله الرحمن الرحيم فيختار النحاة البصريون إعمال الفعل الثاني لقربه مع تجويز إعمال الأول ويختار النحاة الكوفيون الأول أي إعمال الفعل الأول مع تجويز إعمال الثاني. یہاں سے اس سے پہلے آپ حضرات نے تنازع الفعلین کا تعارف اور تنازع الفعلین کی صورتوں کو پڑھ لیا. اب آگے مصنف رحمۃ اللہ علیہ اس بات کا آغاز کر رہے ہیں کہ جب تنازع ہو تو پھر اس کا حل کیسے کیا جائے گا. دو جمہور حضرات کے دو فرقے ہیں اور دو ان کے دو سائیڈ ہیں. پہلے والے جو ہیں وہ اہل بصرہ کے ہیں اور دوسرے اہل کوفہ کے ہیں. بصرہ کے جو نحویین ہیں ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے اور جو اہل کوفہ ہیں وہاں کے جو نحویین ہیں ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے. سب سے پہلے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات سمجھائی ہے کہ تنازع الفعلین میں کہ تنازع اتنا ہی ٹھیک ہے جتنا پہلے تھا. تنازع الفعلین میں یہ جو پہلے کو عمل دینا دوسرے کو عمل دینا, پہلے کو عمل دینا دوسرے کو عمل دینے کا کیا مطلب ہے کہ اس اسم ظاہر کو معمول بنا لیا جائے پہلے کو, پہلے کا پہلے کو عمل دے کر وہ اس میں عمل کرے گا اسم ظاہر میں. دوسرے کو عمل دینے کا مطلب کیا ہے کہ اسم ظاہر کو دوسرے کے ساتھ جوڑ لیا جائے گا. تو لہذا یہ جو پہلے کو عمل دینا ہے اسم ظاہر میں, یہ دوسرے کو عمل دینا ہے, یہ جواز اور عدم جواز والی صورت نہیں بلکہ یہ اولا اور عدم اولا والی صورت ہے. جمہور کا جو اختلاف ہے اہل نحو کا, کوفیین اور بصریین کا, یہ کیا ہے, یہ جواز اور عدم جواز والی بات نہیں ہے بلکہ کیا ہے, اولا اور عدم اولا والی بات ہے. کہ جی اہل بصرہ یہ کہتے ہیں کہ دوسرے فعل کو عامل بناؤ اسم ظاہر میں, اہل کوفہ کہتے ہیں پہلے فعل کو عامل بناؤ اسم ظاہر میں. یہ مختار ہے, یہ کیا ہے, مختار ہے, اولا ہے, ٹھیک ہے. لہذا اولا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جی اہل بصرہ جو یہ اس بات کے قائل ہیں کہ دوسرے فعل کو عامل بناؤ, ان کے نزدیک بھی اگر پہلے کو عامل بنا دیے تو جائز ہے. اہل کوفہ کہتے ہیں کہ پہلے کو عامل بناؤ, وہ اگر دوسرے کو عمل دے دے تو ان کے نزدیک بھی کیا ہے, جائز ہے. یہ بات پہلی بات سمجھ آ گئی. تو جمہور کے نزدیک یہ جو تنازع الفعلین میں عمل دینا کس فعل کے لیے ہے, یہ اختیار والی بات ہے, اولا اور عدم اولا والی بات ہے, جواز اور عدم جواز والی بات نہیں ہے. یہ بات سمجھ آ گئی. لہذا جو بات اب آپ کے جو ہے وہ کہنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جی تنازع الفعلین میں یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے اہل بصرہ اور اہل کوفہ کا مذہب مختار بیان فرمایا ہے, اور وہ یہ ہے کہ اہل بصرہ یہ حضرات فرماتے ہیں کہ جی دوسرے فعل کو عمل دینا زیادہ اولا اور زیادہ بہتر ہے, جبکہ اہل کوفہ یہ فرماتے ہیں کہ پہلے فعل کو عامل بنانا یہ زیادہ اولا ہے. اور ان دونوں حضرات کے نزدیک پہلے فعل کو عمل دینا یا دوسرے فعل کو عمل دینا یہ اولا ہے ان کے نزدیک. اولا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے نزدیک وہ دوسرے فعل کو بھی عمل دینا جائز ہے. لہذا اہل بصرہ کے نزدیک دوسرے فعل کو عمل دینا بہتر ہے, پہلے فعل کو اگر عامل بنائے اسم ظاہر میں تو یہ بھی جائز ہے. اہل کوفہ کے نزدیک پہلے فعل کو عامل بنانا یہ اولا ہے, اور اگر دوسرے کو عامل بنا دیا تو یہ بھی کیا ہے, جائز ہے. اب ان کی وجہ کیا ہے, دلیل کیا ہے, آگے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے دلیل کو بھی ذکر کیا. وہ یہ ہے کہ اہل بصرہ کیا فرماتے ہیں, دوسرے فعل کو عامل بناؤ, دوسرے فعل کو عامل بنائیں گے تو یوں ہو جائے گا کہ جیسے یہ مثال لے کے ضربنی و اکرمنی زیدن, ضربنی و اکرمنی زیدن, یہ زید ہے تو اہل بصرہ فرماتے ہیں کہ یہ جو ضربنی کے بعد اکرمنی ہے یہ اکرمنی زید کے قریب ہے. اکرمنی کیا ہے, زید کے قریب ہے.
लिहाजा आमिल और मामूल में यही बेहतर है कि जी आमिल और मामूल दोनों अपने एक दूसरे के साथ क्या हो, जुड़े हुए हों, दरमियान में किसी का फासला ना हो। लिहाजा वो ये फरमाते हैं कि ये जो दूसरा फेल है ये इस इसम जाहिर के बनिस्बत पहले के ज़्यादा करीब है, लिहाजा इसके कुर्ब की वजह से ये अमल करने में भी ज़्यादा मुस्तहिक बन गया। और अहले कूफा ये फरमाते हैं कि जी पहले फेल को आमिल बनाएंगे, पहले फेल को आमिल बनाएंगे। वो कहते हैं कि जी ये इसलिए कि उसकी सबकत है, जब लाइन लग रही थी मुतालबा करने के लिए सबसे पहले कौन आया था, बोले पहला नंबर पर जो था वो पहले आया, बाद में दूसरा आया, बाद में वो चीज़ रखी गई जिसमें दोनों ने मुतालबा करना है। तो पहला फेल उसके मुतालबा की सबकत है, इस वजह से उसको आमिल बनाना ज़्यादा अवला है उसकी सबकत की वजह से। और दूसरी एक वजह यह है कि वो फरमाते हैं कि जी अगर बिलफर्ज हम दूसरे फेल को आमिल बनाएं, ये मिसाल में देखो, जरबनी व अक्रमनी जैदुन। अब जरबनी व अक्रमनी जैदुन में वो फरमाते हैं अगर हम जैद को जरबनी व अक्रमनी में अक्रमनी के साथ जोड़ दें तो जरबा को भी तो फाइल चाहिए, फाइल की ज़मीर देंगे तो वो ज़मीर पहले आ जाएगी और जैद कहाँ पर है, बाद में है, फिर ज़रबा के बाद अक्रमा आएगा, फिर उसके बाद जैद आएगा, तो ये दरमियान में इतना जो है वो उसके बाद में आएगा, तो ये तो इसम ज़ाहिर बाद में है और ज़मीर हो पहले। तो लिहाजा वो फरमाते हैं कि जी पहले फेल को आमिल बनाना बेहतर है, क्यों, अगर दूसरे को आमिल बनाते हैं तो फिर वो इसमार कबल जिक्र की खराबी लाजिम आएगी, तो उससे बचने के लिए वो फरमाते हैं कि जी पहले फेल को आमिल बनाना ज़्यादा बेहतर, इसलिए कि जब हम इसम जाहिर को पहले फेल के साथ जोड़ लेंगे तो जो दूसरा फेल होगा वो कहाँ पर आएगा, वो बाद में आएगा, उसमें ज़मीर होगी फाइल की और उस ज़मीर का ताल्लुक पहले फेल के फाइल से होगा तो वो पहले आ जाएगा, इस वजह से ये इसमार कबल जिक्र उस सूरत में नहीं होगी। देखिए फ़यख्तारु अन्नुहातुल बिसरियूना, फ़यख्तारुल बिसरियून, ये बिसरियून सीगे सिफत का है, इससे पहले इसका मौसूफ महजूफ है कि वो नुहात जो बिसरीन है वो मुख्तार करार देते हैं एमाल अस्सानी, अस्सानी उसी तरह सीगे सिफत है उससे पहले मौसूफ महजूफ है, यानी दूसरे फेल को अमल देना वो पसंद करते हैं, लिकुर्बिही, ये उसकी दलील है उसके करीब होने की वजह से कि ये फेल अपने मामूल के साथ करीब हो जाएगा। लेकिन महा तजवीज़ी एमाल अव्वल, पहले फेल के आम पहले फेल को अमल देने के जायज़ करार देने के साथ, एमारुल अव्वल की तजवीज़ के साथ, एमारुल अव्वल के जायज़ करार देने के साथ वो कहते हैं कि जी पहले को अमल देना जायज़ है लेकिन दूसरे को अमल देना क्या है, अवला है। वलकूफ़ियूना, इससे पहले अतब के ज़रिए से वो सारी इबारत महजूफ निकाली है, व यख्तारू अन्नुहादुलकूफ़ियून अलअव्वला, वो पहले को पसंद करार देते हैं बहुत पसंदीदा। क्या मतलब है अलअव्वल का, अलअव्वल सीगा सिफत है इससे पहले ये महजूब है, एमाल अल फ़िल अल अव्वली, एमाल अल फ़िल अल अव्वली, इन्हें पहले फेल को अमल देना वो ज़्यादा राजिह करार देते हैं, मा तजवीज़ एमाल सानी, ये वही उनके मजहब मुख्तार का मतलब कि जी दूसरे को अमल देने के जायज़ करार देने के साथ, दूसरे को अमल देने के जायज़ करार देने के साथ, लिसबक ही वजह, पहली वजह उसकी सबकत की वजह से, किसकी सबकत की वजह से, पहले फेल उसने सबकत किया हुआ है। वलिल एहतराज़ी अनिल इज़मारी कबल ज़िक्र, और इज़मार कबल ज़िक्र से बचने के लिए। तो लिहाजा ये इजमाल के साथ मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने दोनों हजरात के मजहब को बयान फरमाया कि अहले बसरा कहते हैं दूसरे फेल को अमल देना ज़्यादा बेहतर, अहले कूफा फरमाते हैं पहले फेल को अमल देना ज़्यादा बेहतर है। इख्तिसार के साथ दोनों की वजह तरजीह भी आ गई। फ़ैन अमलता से मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने अब इसकी वजाहत बयान फरमाई है, पहले दोनों मजाहिब का इजमाल आ गया, अब फ़ैन अमलता से क्या कर रहे हैं, इसकी वजाहत जिक्र कर रहे हैं कि अब इसकी वजाहत कैसे होगी, इसका हल कैसे होगा, इसकी मुकम्मल वजाहत क्या है। तो फ़ैन अमलता सानी अजमरत अल्फ़ाइला फिल अव्वल अला वफ़्क़ ज़ाहिरी दून अलहज़ से मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने अहले बसरा का मजहब बयान फरमाया है। अहले बसरा का मजहब क्या है,
वो फरमाते हैं कि जी इसम ज़ाहिर को किसके साथ जोड़ेंगे, दूसरे फेल के साथ। अब पहले फेल का मसला कैसे हल होगा, तो फरमाते हैं कि जी पहला फेल वो उसको क्या चाहिए, उसको फाइल चाहिए या फिर उसको मफ़ऊल चाहिए। अगर तो उसको फाइल चाहिए, इसम ज़ाहिर को हमने जोड़ लिया दूसरे फेल के साथ, पहला जो फेल है उसका तकाजा किसका है, उसका फाइल का तकाजा है, तो लिहाजा फाइल के तकाजे के वक़्त वो फरमाते हैं कि जी इसको ज़मीर दे देंगे, इसको क्या दे देंगे, ज़मीर दे देंगे। लिहाजा पहले फेल के लिए उसका फाइल ज़मीर की शक्ल में होगा और दूसरे फेल को इसम ज़ाहिर के साथ जोड़ लेंगे, वो चाहे कोई भी हो, उसको चाहिए फाइल चाहिए मफ़ऊल चाहिए, उसको बना देंगे। ये बात समझ आ गई। अब ये जो ज़मीर होगी फाइल की, ये चूँकि मैंने आपको कल भी बताया था कि जब हम मसला हल करेंगे कोई ज़मीर लाएंगे तो उस ज़मीर का ताल्लुक किसके साथ होना, ये जो इसम ज़ाहिर है, ज़ाहिर है दोनों का तकाज़ा इसम ज़ाहिर में चल रहा है, तो एक को वो बेआइनी ही दे देंगे, दूसरे को अगर वो नहीं मिल रहा तो उसका नाइब देंगे। अगर उसको एक चीज़ दे दी दूसरे के तकाज़े को हल करने के लिए, उसको कोई और दे दिया, तो फिर ज़ाहिर है वो तो फिर मसला हल ठीक से ना हुआ। इस वजह से ठीक से हल होने के लिए ज़रूरी है कि जिसके साथ जोड़ेंगे उसके साथ तो ज़ाहिर को जोड़ लेंगे, लेकिन जिसका मसला हल करना है उसको जो ज़मीर देंगे उस ज़मीर का ताल्लुक किससे होना चाहिए, उसी इसम ज़ाहिर के साथ होना चाहिए। लिहाजा यहाँ पर भी ऐसे करेंगे कि ये जो ज़मीर देंगे ये ज़मीर वो ये मुवाफिक होगी उस इसम ज़ाहिर के, किस चीज़ में हाँ उसके साथ मुवाफ़क़त होनी चाहिए, इसका मुफ़रद होने में, तस्निया होने में, जमा होने में, मुज़क्कर होने में और मुअन्नस होने में, इन तमाम बातों में ये ज़मीर मुवाफ़िक़ होगी किसके, उस इसम ज़ाहिर के। बस इतनी सी बात है, पहली सूरत ये तकमील को पहुँची। वो क्या है कि जी अहले बसरा फरमाते हैं इसम ज़ाहिर को दूसरे फेल के साथ जोड़ लेंगे, पहले फेल के तकाजा को देखेंगे, अगर वो फाइल का तकाजा करे तो उसको फाइल की ज़मीर दे देंगे और ये ज़मीर मुआफिक होगी उस इसम ज़ाहिर के मुफरद तस्निया जमा तज़कीर और तानीस में। ये बात यहाँ तक समझ आ गई। ये किन का मज़हब है, जमहूर अहले बसरा का। इस मज़हब के साथ एक और भी मज़हब है, वो ये है कि जी इमाम किसाई ये फरमाते हैं कि हम फाइल को हज़फ़ करेंगे, वो फरमाते हैं कि जी फाइल को हम इस सूरत में क्या करेंगे, जब पहला फेल फाइल का तकाजा करे तो वो फरमाते हैं कि फाइल को हज़फ़ कर लेंगे। क्यों हज़फ़ करेंगे, वो कहते हैं कि जी अगर हज़फ़ नहीं करेंगे तो इज़मार क़ब्ल ज़िक्र आएगा। ज़ाहिर है इसम ज़ाहिर को तो हमने दूसरे के साथ जोड़ा है ना, ये पहला फेल वो पहले आ रहा है तो उसकी ज़मीर भी पहले आएगी, तो ज़मीर पहले आएगी तो उसका मर्जे बाद में होगा, तो वो फरमाते हैं कि चूंकि इज़मार क़ब्ल ज़िक्र लाजिम आ रहा है, अगर हम ज़मीर देते हैं उस इज़मार क़ब्ल ज़िक्र से बचने के लिए हम क्या कर लेंगे। दो मज़हब हो गए किन का, एक जमहूर अहले बसरा का मज़हब, वो फरमाते हैं इसम ज़ाहिर को दूसरे के साथ जोड़ दो, पहले को फ़ाइल चाहिए तो उसको फ़ाइल की ज़मीर दे दो। इमाम किसाई ने फरमाया कि ज़मीर नहीं दे सकते, अगर ज़मीर देंगे तो इज़मार क़ब्ल ज़िक्र की खराबी लाजिम आएगी, इस वजह से उनके नज़दीक हम क्या करेंगे, फ़ाइल को हज़्फ़ करेंगे। दो मज़हब हो गए। तीसरा एक मखसूस मज़हब है इमाम फर्रा का। क्या, इमाम फर्रा का। अभी तक आप लोगों को शुरू से मसला बताया कि ये पहले फेल को आमिल बनाना, दूसरे फेल को आमिल बनाना, ये जवाज और आदमी जवाज का दर्जा नहीं है, बल्कि किसका दर्जा है, बोले अवला और इमाम फर्रा का इख्तिलाफ है इस सूरत में। उनके नज़दीक जब पहला फेल फाइल का तकाजा कर रहा हो तो उनके नज़दीक उस पहले फेल को अमल देना वाजिब है। वो इख्तिलाफी सूरत को कहाँ ले जाते हैं, जवाज और आदमी जवाज में। वो कहते हैं कि जब पहला फेल फाइल का तकाजा कर रहा हो इस सूरत में दूसरे फेल को अमल देना सिरे से जायज़ ही नहीं है, क्या करेंगे, लाजमी तौर पर पहले फेल को ही आमिल बनाएंगे। तीन तरह के मज़हब अभी तक हमने पढ़ लिए, उस सूरत में जब पहला फेल किसका तकाजा कर रहा हूँ, फाइल का। अहले बसरा ने फरमाया कि जो उसको ज़मीर दे देंगे इसम ज़ाहिर के मुआफिक, उसका मसला हल हो जाएगा। मिसाल उससे समझ लेते हैं उसको।
दूसरा इमाम किसाई वो फरमाते हैं कि जी ज़मीर नहीं दे सकते, ज़मीर देंगे तो इज़मार कबल ज़िक्र लाजिम आएगा, उससे बचने के लिए ज़रूरी है कि हम फ़ाइल को क्या कर लें, हज़्म कर लें। ये दोनों मज़हब जो है वो जवाज़ और अदम जवाज़ वाली सूरत की है। बाकी वो क्या है, इमाम फर्रा वो क्या फरमाते हैं कि जी अगर, वैसे तो उनके नज़दीक भी वो इनके साथ ही है, अहले बसरा के साथ ही है, लेकिन इस सूरत में वो फरमाते हैं कि अगर पहला फेल फाइल का तकाजा करे तो इस सूरत में दूसरे फेल को अमल देना सिरे से जायज़ ही नहीं, पहले फेल को अमल देना ज़रूरी है। वो क्यों ऐसे कहते हैं, वो कहते हैं कि जी पहले फेल को अगर हम उसको इस जाहिर के साथ नहीं जोड़ेंगे तो दो ही तरीके बचते हैं, या क्या करेंगे, या तो ज़मीर देंगे या हज़ब देंगे, हज़ब करेंगे। अगर ज़मीर देते हैं तो इज़मार कबल ज़िक्र आएगा, ये भी नाजायज़ है, और अगर ज़मीर नहीं देते तो क्या करेंगे, हज़ब करेंगे। और आप पढ़ चुके हो कि ये फ़ाइल का हज़ब करना बग़ैर किसी कायम मकाम के क्या है, ये नाजायज़ है। इस वजह से वो कहते हैं कि जी ना हज़ब कर सकते हैं ना ज़मीर दे सकते हैं तो क्या करेंगे, लाजमी तौर पर हम उसको इस्म ज़ाहिर के साथ ही जोड़ेंगे। ये हो जाएगी पहले सूरत की वजाहत। अब देखिए मिसालों में इसकी क्या वजाहत आती है शरह में, ये बात समझ आ गई। फ़ाइन अमल तस्सानी, अगर तुमने दूसरे को, दूसरे से क्या मुराद है, अस्सानी सीगे सिफत है, उससे पहले अलफेल का लफ्ज़ महजूफ़ निकाल लिया, फ़ाइन अमल तलफेल अस्सानी, अगर तुमने पहले दूसरे फेल को अमल दिया। अब आगे तायुन कर रहे हैं कि जी ये किन का मजहब है, कमा हुआ मजहबुल मिस्रीन, जैसा कि ये मिस्रीन का मजहब है। अब इसी को आगे क्यों जिक्र किया, जब इजमाल किया तो वहाँ पर भी अहले बसरा का मजहब पहले जिक्र किया था, और जब तफसील कर रहे हैं तो वहाँ पर भी, हाँ इन्होंने शायद कोई चाय शाय पिलाई होगी उस वक़्त जब ये किताब लिख रहे थे, तो उसका जवाब दिया कि नहीं ऐसी बात नहीं है, हम रिश्वत नहीं लेते। وَبَدَأَ بِهِ لِأَنَّهُ الْمَذْهَبُ الْمُخْتَارُ الْأَكْثَرُ اِسْتِعْمَالًا, मातिन ने इजमाल और वजाहत में अहले बसरा के मज़हब से आगाज़ किया, बदअ बिही उससे आगाज़ किया, لِأَنَّهُ الْمَذْهَبُ الْمُخْتَارُ, इसलिए कि ये मुसन्निफ के नज़दीक क्या है, मुख्तार मजहब है, एक तो ये बात। दूसरा अल अक्सर इस्तेमाल, इस्तेमाल के द्वार से अक्सर है, तो अक्सर इस्तेमाल भी यही सूरत से तनाज़ो को हल किया गया, और मुसन्निफ ने इसको मुख्तार भी बनाया, तो जो अपने यहाँ मुख्तार होता है उसको मुकद्दम किया जाता है। अजमर तल फ़ाइला फिल अव्वली, तो तुम फ़ाइल की ज़मीर दोगे पहले फ़ेल में, इज़्तज़ल फ़ाइला, जब वो क्या करे, फ़ाइल का तकाजा करें। अब इस पर वही इतराज़ हो जाएगा कि जब हम इस ज़ाहिर को दूसरे के साथ जोड़ेंगे, पहले को ज़मीर देंगे तो ये तो ज़मीर पहले आ जाएगी और इस ज़ाहिर बाद में आएगा, तो ये तो इज़मार कबल ज़िक्र है। उसका जवाब दिया कि जी इज़मार कबल ज़िक्र हो तो उम्दा फिल कलाम में बिशर्त तफसीर जायज़ है। इससे पहले भी आप लोग पढ़ चुके हो, एक मिसाल को जायज़ करार दिया था और एक मिसाल को नाजायज़ करार दिया था, तो वहाँ आप लोगों ने पढ़ लिया था कि जी इज़मार कबल ज़िक्र अगर सिर्फ लफ्ज़न हो तो ये क्या है, जायज़ है। और उम्दा फिल कलाम में इसकी सूरत क्या होती है, वो लफ्ज़न की होती है, रुतबतन की नहीं होती। तो फरमाया कि ली जवाज़िल इज़मार कबल ज़िक्र, इज़मार कबल ज़िक्र के जायज़ होने की वजह से फिल उम्दती, उम्दा में, उम्दा से मुराद फ़ाइल है, बिशर्त तफसीर, तफसीर की शर्त के साथ, उम्दा फिल कलाम कोई चीज़ हो उसकी ज़मीर पहले आए और बाद में जो है वो उसकी तफसीर हो रही हो, उसकी वजाहत हो रही हो, बाद में वो इस्म ज़ाहिर मौजूद, इस्म ज़ाहिर जो है वो मौजूद हो, तो फिर इस तरह जायज़ है। अब अगर वो फरमाते हैं कि जी ज़मीर ही क्यों देंगे, तनाज़ो को ये बात भी जहन में रखें कि तनाज़ो को ख़त्म करने की तीन सूरतें, ज़मीर देना, ज़िक्र कर देना, हज़ब कर देना। तनाज़ो को ख़त्म करने के मुमकिन सूरतें कितनी हैं, तीन हैं। नंबर एक क्या कर लो, ज़मीर दे दो। नंबर दो उसको ज़िक्र कर दो, ठीक है, जैसे बाद में ज़िक्र है पहले के साथ भी उसको ज़िक्र कर दो। और दूसरी सूरत, तीसरी सूरत क्या है, उसको हज़म कर लो। तो फरमाते हैं कि हाँ ज़मीर वाली सूरत ही क्यों ज़िक्र करेंगे, लिलज़ूम तकरार बिज़िक्र, अगर मसले को हल करने के लिए क्या करेंगे, ज़िक्र करेंगे तो तकरार लाजिम आएगा, जो फसाहत के ख़िलाफ़ है, और अगर हज़म करेंगे फ़ाइल को तो वो क्या है, वो वैसे ही मुमतने है, तो एक मुमतने हो गया और एक जो है फसाहत के ख़िलाफ़ हो गया, तो कौन सी बात बच गई,
इजमार वाली ही सूरत बची है। तो फरमाते हैं वली लुज़ूम तकरार भी जिक्र, जिक्र के साथ तकरार के लाजिम आने की वजह से और हज़म के मुमतने होने की वजह से। आला वफ़ के ज़ाहिरी, आला अज़ाहिर सीगे सिफत है, इससे पहले अल इस्म का लफ्ज़ मौसूफ़ निकाला, उस इस्म ज़ाहिर के मुआफिक। अल वाक़िअ बाद अल फ़िअलैन, जो दोनों फ़ैलों के बाद वाक़ है। ये वफ़ का जो लफ्ज़ है ये मुआफ़क़त के सीगे इस्तेमाल होते हैं। वफ़ मसदर तो है लेकिन अफ़ाल जो इस्तेमाल होते हैं वो क्या होते हैं, वो वफ़क़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल किसी जगह नहीं हुआ, वो वाफ़क़ा का लफ्ज़ ही इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो वो फरमाते हैं कि जी जब ये मुस्तमल ही नहीं है तो फिर यहाँ पर इसको क्यों जिक्र किया। बात समझ आ गई, वफ़ मुजर्रद ये इस्तेमाल में नहीं आता, इसका जो मजीद है वही इस्तेमाल होता है। तो फरमाते हैं ऐ आला मुवाफ़क़तिही, कि ये वफ़ यहाँ पर लफ्ज़ों में तो मौजूद है लेकिन इसका माना कौन सा है, मजीद वाला। लफ्ज़ तो मुजर्रद के हैं लेकिन माना इसका मजीद का है जो मुस्तमल है। आई आला मुआफ़क़तिही, यानी उसकी मुआफ़क़त पर इफ़राद में, तस्निया में, जमा में, तज़गीर में और तानीस में ये उसम ज़ाहिर के मुआफ़िक होगा। ये मुआफ़क़त क्यों ज़रूरी है, आगे उसकी वजह बयान फरमाई। लिअन्नहु मर्जिउ ज़मीर, इसलिए कि ये क्या है, ज़मीर का मर्जे है। व ज़मीरु यजिबु अन यकूना मुआफ़िकन, और ज़मीर के लिए ज़रूरी है कि वो मुआफ़िक बने। लिल मर्जे, मर्जे के लिए, फ़ी हाज़िहिल उमूर, इन उमूर में, दून अल हज़्फ़, हज़्फ़ नहीं करेंगे, हज़्फ़ नहीं करेंगे, इसलिए कि उसकी वजह भी आप लोग पढ़ चुके हो। लिअन्नहु ला यजूज़ु हज़्फ़ अल फ़ाइल, इसलिए कि फ़ाइल का हज़्फ़ करना जायज़ नहीं है। इल्ला इज़ा सुद्द शैउन मसद, आप कहेंगे कि जी फ़ेले मजहूल में तो फ़ाइल को हज़्फ़ कर लिया जाता है, पहले मजहूल में क्या करते हैं, फ़ाइल को हज़्फ़, तो फ़ाइल को तो हज़्फ़ किया जा रहा है और आप कह रहे हैं कि फ़ाइल का हज़्फ़ नहीं, तो मतलब ये है कि बग़ैर किसी कायम मकाम के हज़्फ़ नहीं होता, वहाँ पर मफ़ूल को उसकी जगह पर लाकर खड़ा कर दिया जाता है फिर जाकर उसका हज़्फ़ होता है। तो फरमाते हैं इल्ला इज़ा सुद्दा शैउन मसद्दहु, मगर ये कि कोई चीज़ उसके कायम मकाम हो जाए। इज़ा सुद्द शैउन मसद्दहु, इसका तर्जुमा क्या है, मगर ये कि जब कोई चीज़ उसके खिलाफ़न लिल किसाई, दून अल हज़्फ़ खिलाफ़न लिल किसाई, इमाम किसाई के ख़िलाफ़ करते हुए, फ़इन्नहु ला युज़मिरुल फ़ाइल, वो क्या कहते हैं, वो फ़ाइल की ज़मीर नहीं देते, बल यहज़िफ़ुहु, बल्कि उसका हज़्फ़ करते हैं। ऐसे क्यों करते हैं, उसकी वजह क्या है, तहर्रुज़न अनिल इज़मारी क़ब्ल ज़िक्र, इज़मार क़ब्ल ज़िक्र से बचने के लिए। अब अगर वो फ़ाइल को हज़्फ़ करते हैं, ठीक है, तो जब फ़ाइल हज़्फ़ होगा तो फ़ेल हमेशा क्या होगा, मुफ़रद होगा। जब फ़ाइल हज़्फ़ करेंगे, लफ्ज़ों में उसको ज़िक्र नहीं करेंगे, तो फ़ेल हमेशा क्या होना है, मुफ़रद ही होना है। तो ये जो समरा इख्तिलाफ़ है वो इस तरह हो जाएगा, देखिए, ज़रबानी व अकरमनी अज़ैदान, अकरमा का फ़ाइल कौन है, बोले अज़ैदान है, तो जब ये फ़ाइल तस्निया का है, ज़ैदान तस्निया है, तो ज़रबा को हम ज़मीर कौन सी देंगे, तस्निया की, इस वजह से वो है ज़रबानी, वो क्या है, तस्निया का सीगा है। ये बिसरीन के नज़दीक मिसाल बन जाएगी, और किसाई के नज़दीक क्या मिसाल बनेगी, ज़रबनी व अकरमनी अज़ैदान, उनके नज़दीक ज़रबा का जो सीगा होगा ये मुफ़रद ही होगा, तस्निया नहीं होगा। क्यों, इसलिए कि उनके नज़दीक फ़ाइल हज़्फ़ है, फ़ाइल की ज़मीर, और जब फ़ाइल हज़्फ़ होगा तो फ़ेल क्या होगा, वह मुफ़रद होगा। वजादा और जायद है एमालुल फ़ैल सानी, पहले फ़ेल सानी को अमल देना, मा इब्तिदाइल फ़ेल अव्वल फ़ाइला, पहले फ़ेल का फ़ाइल का तकादा करने के वक़्त भी, खिलाफ़न लिल फर्रा, इमाम फर्रा से इख्तिलाफ़ करते हुए। ये वो मखसूस सूरत है कि जब पहला फ़ेल फ़ाइल का तकादा कर रहा हो फिर भी जमहूर अहल बसरा क्या फरमाते हैं, दूसरे को अमल देना मुख्तार है। फ़इन्नहु ला युजव्विज़ु, इमाम फर्रा जायज़ करार नहीं देते एमाल अल-फ़िअल अस-सानी, पहले सानी को, फ़ेल सानी को अमल देना, इंद इक्तिज़ाइल अव्वल अल-फ़ाइल, पहले फ़ेल का फ़ाइल का तकाज़ा करने के वक़्त। लिअन्नहु यलज़मु अला तकदीर एमालिही, इसलिए कि इस सूरत में दूसरे फ़ेल को अमल देने की तकदीर पर लाजिम आता है, इम्मल इज़मारु क़ब्ल ज़िक्र, या तो इज़मार क़ब्ल ज़िक्र जैसे कि जमहूर का मज़हब है, औ हज़्फ़ुल फ़ाइल, या फिर लाजिम आ रहा है फ़ाइल का हज़्फ़ करना, कमा हुआ मज़हबुल किसाई, जैसे कि इमाम किसाई का मज़हब है। तो अब वो क्या फरमाते हैं, बल यजिब इंदहु इमालुल फ़िअल अव्वल, बल्कि उनके नज़दीक पहले फ़ेल को अमल देना क्या है,
वाजिब है, अब उनके नज़दीक की सूरत में पहले फ़ेल को आमिल बना देंगे, दूसरे फ़ेल को देखेंगे, अगर वो मफूल का चाहता है तो उसको हज़ब भी कर सकते हैं, ज़मीर भी दे सकते हैं, या फिर उसको ज़मीर दे देंगे। फ़ैन इक्तज़ानी, बस अगर दूसरा तकाजा करे फ़ाइल का तो उसको ज़मीर दे देंगे। वैन इक्तज़ल मफूला, और अगर वो मफूल का तकाजा करता है हज़बतहु, उसको या तो हज़ब कर लेंगे, औ अज़मरतहु, या फिर क्या कर लेंगे, उसको ज़मीर दे देंगे। तकूलु, तुम कहोगे, ज़रबनी व अक्रमानी अज़ैदान, ये इमाम फर्रा का मजहब है, ज़ैदान को उन्होंने जोड़ा है किसके साथ, ज़रबा के साथ, तो अक्रमानी को तस्निया की ज़मीर दे दी। तो वो फरमाते हैं कि इस सूरत में कोई ख़राबी लाजिम, ना हज़ब करना लाजिम आएगा, ना इज़मार क़ब्ल ज़िक्र लाजिम आएगा।